वेलकम टू ऑल पाथफाइंडर्स। रेलवे के द्वारा आरआरबी एनटीपीसी की जो परीक्षा में टाइपिंग टेस्ट कराया गया था उसका रिजल्ट जारी कर दिया गया है। आप ऑफिशियल साइट से जाकर के अपने टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो रेलवे ने टाइपिंग टेस्ट का रिजल्ट जारी किया है, उसको हम ऑफिशियल साइट पर देखते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि हम रिजल्ट कैसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए सीधा हम ऑफिशियल साइट पर चलते हैं और रिजल्ट को चेक करते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं कि हम आरआरबी सिलीगुड़ी की ऑफिशियल साइट पर आ चुके हैं। जैसे ही हम होम पेज पर आ जाएंगे, हमको यहाँ नीचे जाना है। स्क्रॉल करके जब नीचे जाएंगे, यहाँ आप देख सकते हैं CEN नंबर 01/2019 यहाँ पर दिया गया फॉर रिक्रूटमेंट ऑफ वेरियस पोस्ट NTPC ग्रेजुएट एंड अंडर ग्रेजुएट पोस्ट। क्लिक हियर टू व्यू रिजल्ट ऑफ कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट। यहाँ देख सकते हैं आप 2 नवंबर का ही है। इस पर जैसे ही लिंक पर क्लिक करते हैं, यहाँ आपके सामने डैशबोर्ड लॉगिन का खुल जाएगा। यहाँ आप देख सकते हैं अभी जो रिजल्ट जारी किया गया है आरआरबी चेन्नई, भुवनेश्वर, सिलीगुड़ी, ऐसे ही अदर बोर्ड्स की भी रिजल्ट को जल्दी ही जारी कर दिया जाएगा। इसके लिए आपको यहाँ अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पंजीकरण संख्या भरनी है, डेट ऑफ बर्थ जैसे कि आपने पहले रिजल्ट्स में देखा है, और लॉगिन करके आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। दोस्तों, आप अपना रिजल्ट चेक करिए और हमें ये कमेंट करके बताइए आप कितने परसेंटाइल आपकी परसेंटेज एरर माफ़ की गई है या क्या है, उसको आप कमेंट कर सकते हैं, जिससे कि हम एनालिसिस के आधार पर आगे की अपडेट्स को आपको बता सकें। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। दोस्तों, अगर आप वीडियो आपको पसंद आती है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। धन्यवाद।